तो आप मिस्टर अभिषेक शर्मा यहाँ क्यों आए हैं? आप बोधगया अभी आए हैं, तो आप ये पूरा बता सकते हैं कि बोधगया किस चीज़ के लिए प्रमुख है? मतलब इसकी मान्यता, आखिर बोधगया लोग आते हैं, श्रद्धालु आते हैं क्यों? बहुत के बारे में कुछ बताओ, कैसा लग रहा है? हेलो एवरीवन, सो कैसे हैं आप लोग? मैं हूँ मोहित और ये हमारे दोस्त लोग, और आज हमने सोचा है, आज फिर से संडे है, तो आज फिर से संडे को मुलाकात हो रही है आप लोगों से, क्योंकि बोल आप भी कह सकते हो उतना टाइम नहीं मिल पाता है जिससे कि मैं आप लोगों के लिए वीडियो लेकर आ पाऊँ। तो आज संडे को हम लोग प्लान किए हैं कि आप लोगों के लिए मैं बोधगया और बोधगया का सारा एक्सप्लोर करूँ, सारा प्लेस वहाँ का। कोशिश तो यही रहेगा कि वहाँ का हर प्लेस एक्सप्लोर करूँ आप लोगों को। आप लोगों को मैं ये जो रूट है आपको गया जैक्सन से दिखाऊंगा कि गया जैक्सन से आप बोधगया कैसे जा सकते हैं, ठीक है? और अभी अभी तो हम लोग कुछ दूर आ गए हैं जहाँ पे हमने सोचा कि इंट्रो बना लिया जाए। वैसे तो टूर हमने जर्नी स्टार्ट कर लिया था और इन सारे को तो पहचानते ही आप, तो चलो यहाँ से हम लोग जर्नी को स्टार्ट करते हैं। अगर आप लोग नए हो तो प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बने रहिए। रेड कलर का बाउंड्री देख रहे हो, ये गया का जेल है और हम लोग जो है जेल के पीछे वाले रोड से मेन रोड यानी कि गया बोधगया मेन रोड पे निकलेंगे, क्योंकि उस साइड में थोड़ा सा ट्रैफिक ज़्यादा होता है गया कॉलेज वाले रोड में, यानी कि हम लोग गया कॉलेज का रोड जो है वो मिस कर दिए और हम लोग बैक साइड से आगे निकल गए। Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls, cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all, if you're patient and soon. It can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, it's the world honestly burning. That's all I'm learning, hope that we can make a turn and start reversing. All our minds and put the work in, we got some work, man. Need a demon's call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know
this life is a nuisance, tie up some loose ends. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass half wish. I know, it's easier to hide than just to lay low. Not everyone in life has got a halo. I'm standing in the red inside a payphone. Just wanna break, no. I'm not gonna give in, take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost when thoughts pull you in. I miss the old you, we died with a purpose. All the energy around me felt nervous. Scared I would pop out fast to the surface. Had to cut it off before you made me worthless. Torn apart, I've been torn and scarred. I had a given art, but now I'm thinking smart. I'm keeping up my guard, I'm hiding every card. A royal flush of love, you never know what's hard. With a back to the mat, gonna see where I'm at. I'ma fight like I'm mad, I'ma be something that they can never be me. Nice try, but they'll see I achieve everything while they stay salty. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. फाइनली गाइज हम लोग बोध गया पहुँच गए हैं. अभी अभी आपने देखा कि मैंने एंट्री गेट से जो है अभी एंटर किया, तो थोड़ा सा यहाँ पे छाव देखा तो रुक गए हम लोग. अब यहाँ के बाद आगे जर्नी को कंटिन्यू करेंगे. लेकिन आपको मैं बता दूँ, थोड़ा सा बात आना भाई, आपको मैं बता दूँ कि यहाँ तक आने के लिए आप जंक्शन से ऑटो ले सकते हो, ठीक है? क्योंकि हम लोग तो बाइक से आए थे, लेकिन आप लोग कहीं बाहर से आ रहे हो, तो आप लोग यहाँ तक पहुँचने के लिए ऑटो या फिर बस भी चलती है, आप लोग वो बस ले सकते हो और यहाँ तक पहुँच सकते हो. मैं आपको ये भी बता दूँ कि डायरेक्टली अगर ऑटो नहीं मिलता है आपको, मान लो कि अगर आप लोग बहुत सारे हो तो रिजर्व में आ सकते हो. अगर डायरेक्ट नहीं आ रहे हो तो आपको वहाँ से सिकड़िया मोड़ आना होगा, ठीक है? और वहाँ से आपको लिंक ऑटो जो है वो दिया गया. इसको हम लोग दोमुहान कहते हैं, जहाँ से अभी हमने इंटर किया. अब दोमुहान से हमने इंटर किया और हम लोग बोध गया मेन टेम्पल की तरफ जा रहे हैं. तो यहाँ पे हम लोग बेस्ट हम लोग यहाँ पे एक टर्निंग देखेंगे. यही सुजाता बाईपास रोड कहा जाता है, यानी कि ये दूसरी तरफ वाली रोड से मिल जाता है. इस रोड में हमें सबसे पहले वाइट टेंपल मिलेगा और यहाँ पे अभी हम आपको देखिए ये महाबोधि सांस्कृतिक केंद्र जो अभी हाल में ही उद्घाटन हुआ है वो यहाँ पे इसका बनाया गया है. ये देखिए आप ये जो पूरा टेम्पल देख रहे हो इसे व्हाइट टेम्पल के नाम से यहाँ पे जाना जाता है. तो अभी हम लोग यहाँ पे थोड़ा सा विजिट करेंगे. क्या हुआ भाई, प्यास लग गया सबको? सो यहाँ पे भाई लोगों को प्यास लग गया है और इन लोग पेयजल का आनंद उठा रहा है यहाँ पे. और यहाँ से अभी हम लोग चलेंगे मेन टेम्पल की तरफ. भाई तो अब हम लोग पहुँच गए हैं माया सरोवर, जो कि यहाँ पे एक बहुत ही सुंदर पार्क है. और यहाँ पे चार्जेस आपको 20 रुपये लगते हैं, 20 रुपीज़, और आप जितना टाइम चाहो यहाँ पे रह सकते हो. बहुत ही सुंदर सा पार्क है यहाँ. हम लोग अभी काफ़ी धूप है तो यहाँ पे अभी जाऊँगा नहीं, बट शाम में लौटते समय ज़रूर कोशिश करूँगा कि हम यहाँ पे थोड़ा विज़िट करके आप लोगों को दिखाएं कि आखिर ये माया सरोवर कैसा बना है. तो अभी हम लोग आगे बढ़ रहे हैं क्योंकि अभी टाइम हो रखा है
करीब 1:30 के आसपास टाइम हो रखा है, तो आई थिंक सो सारा टेम्पल्स जो है वो बंद ही होगा। चलो फिर भी हम लोग विजिट करने की कोशिश करते हैं हर एक टेम्पल में, वरना फिर 2 बजे के बाद, क्योंकि 12 से 2 जो है टेम्पल्स यहाँ पे बंद होते हैं। तो देखता हूँ आगे क्या होता है। हाँ तो भाई लोग, हम लोग पहुँच गए हैं महात्मा बुद्ध की 80 फुट प्रतिमा के बाहर। तो आप देख सकते हो यहाँ पे गेट अभी बंद है। एक्चुअली हम लोग का टाइम थोड़ा सा मिसमैच हो गया है, क्योंकि 12 से 2 मैंने अभी जैसा है बताया आप लोगों के टेम्पल्स यहाँ पे बंद होते हैं, लेकिन मैं हर जगह का पार्टिकुलर वीडियो आपको अलग अलग पार्ट में ज़रूर दिखाऊँगा। फिलहाल हम लोग आगे बढ़ते हैं। बोध गया म्यूजियम, देखता हूँ ये खुला है या नहीं आगे चलकर। टाइमिंग क्या होता है यहाँ पर? 9 बजे से 5:30। जय प्रकाश नारायण उद्यान। यहाँ पे बहुत सारे बच्चे जो हैं पार्क के अंदर में जा रहे हैं। एक पार्क तो मैंने दिखाया आपको, माया सरोवर, और ये बोध गया का दूसरा पार्क। देखो इधर कौन सा गार्डन है, बहुत ही ब्यूटीफुल गार्डन या फिर आप पार्क बोल लो। बहुत ही अच्छा सा नज़ारा है यहाँ पर का, बच्चे भी आए हुए हैं यहाँ पे घूमने, काफ़ी अच्छा और क्लीन मैनेजमेंट है। आपको मैं यहाँ का टिकट चार्ज बता दूँ, 4.5 हाइट फिट के हाइट के नीचे आपको 10 रुपी पे करने होते हैं, और 4.5 के ऊपर आपको 20 रुपी पे करने होते हैं। बहुत ही सुंदर सा दृश्य है। कैसा लग रहा चाट तुम लोगों को? इन लोग बोध क्या घूमते घूमते थक गया, पीता है क्या? चाट का मजा ले रहे हैं क्या? हाँ तो भाई ऑडियंस, आप लोग भैया जी के ठेले पे जरूर आना, शिवम चाट भंडार, बहुत टेस्टी चाट बनाए हैं। दोबारा यहाँ आओगे ना? दोबारा आएंगे, आपको भी दिखाएंगे, आप सबको भी बोलेंगे कि आप लोग आइएगा। चाट के बारे में कुछ बताओ, कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा है, मिर्चा ज्यादा डाल दिए थे। मिर्चा ज्यादा डाल दिए थे? अच्छा, कौन सा जगह पे है भैया ये आपका स्टॉल? बोध गया जय प्रकाश। कैसा लगा, आनंद आया? बोलो कुछ खाएगी, क्या खाएगी? आइसक्रीम ले दो भाई जाके, शुभम एक आइसक्रीम ले दो, तो जाओ जाओ वहाँ साथ में जाओ, शुभम जाओ। हाँ तो भाई अभी हम लोग बोध गया जयप्रकाश नारायण उद्यान के बाहर हैं, अब क्योंकि धूप काफ़ी था तो हम लोग यहाँ पे शेड में आकर रुके हैं, और अभी कुछ खाया पिया हमने वहाँ पे, आप स्टॉल देख सकते हो। और टाइम हो गया अभी 80 फीट बुद्ध भगवान का खुलने का। 80 फीट बुद्ध भगवान खुलेंगे? पट खुलेगा, पट खुलेगा। बस हम क्या बोला जाते हैं, जाने वाले हैं पट के पास, चलिए चलते हैं, स्टार्ट करते हैं पट के बाद। तो भाई मैं एक चीज़ आप लोगों को बोल रहा हूँ कि ये वीडियो काफ़ी लंबा हो गया, तो मैं इस वीडियो को यहीं पे खत्म कर रहा हूँ, और जहाँ भी घूमगा उसका अलग अलग पार्ट में आपको वीडियो प्रोवाइड करूँगा। तो आप हमारे साथ बने रहिए हमारे वीडियो में। मोहित प्रभाकर, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। इसे बाइक चलाना नहीं आता है, फिर भी बाइक चलाने की कोशिश कर रहा है ये। चला लोगे भाई? हाँ चला लोगे, ठीक है, सावधानी से। बहुत रेस्ट कर लियो भाई, अब चलो। बहुत थक गए, बहुत धूप है, बहुत थक गए, बहुत थक गए। क्या लग रहे हो? बहुत थक गए सब। हाँ तो आप मिस्टर अभिषेक शर्मा यहाँ क्यों आए हैं? वाह क्या एक्टिंग कर रहा है, वाह। अच्छा आप शुभम कश्यप, बताइए क्या बोले, बताइए। आप बोध गया अभी आए हैं, तो आप ये पूरा बता सकते हैं कि बोध गया किस चीज़ के लिए प्रमुख है, मतलब इसकी मान्यता आखिर बोध गया, लोग आते हैं, श्रद्धालु आते हैं क्यों?
अच्छा आप कुछ बोल रहे हैं, बोलिए। अगला बोल रहे उसको बता रहे बोल नहीं पाते ऐसे ऐसे आता पकड़े ऐसे आता बोले कैमरा नहीं बक पाते। आपको बकना नहीं, आपको बताना है। लीजिए पानी पीजिए, पानी पीजिए। अगला बोले था ना बोलेंगे क्या। अच्छा आप दोनों बैठिए, आप दोनों का इंटरव्यू चलेगा। Sangam saranam gacchami.